क्या तुमने सोचा बारिश की खुशबू हमें इतनी अच्छी क्यों लगती है कि कतई दीवाना बना देती है? तो देखो, इस खुशबू को पेट्रिकोर बोलते हैं। जब लंबे समय तक जमीन सूखी रहती है तो वहाँ के पौधे एक ऑयल निकालते हैं और ये ऑयल नए पौधों को उगने से रोकता है, क्योंकि वैसे ही तो पानी कम है और ऊपर से अगर और ज्यादा पौधे उग गए तो पानी के लिए मैटर हो जाएगा। अब इसी दौरान जमीन के कुछ बैक्टीरिया एक केमिकल रिलीज करते हैं जिसे जियोस्मिन बोलते हैं। तो अब जैसे ही बारिश आती है ये ऑयल और ये केमिकल पुचुक करके जमीन के ऊपर आ जाते हैं और जब हवा के साथ मिलते हैं तो एक खुशबू बनाते हैं जिसे हम बरसात की खुशबू या मिट्टी की खुशबू बोलते हैं। अब ये हमें अच्छी इसीलिए लगती है क्योंकि पुराने समय में पानी की तलाश में निकले हुए लोग इसी खुशबू की मदद से पानी